that the House takes a serious note of the conduct of Sri Derek O'Brien, member who was suspended from the service of the council. अनियंत्रित और अपमानजनक व्यवहार करने वाले सांसदों पर बड़ी कार्यवाही। राज्यसभा से एक और लोकसभा से 14 सांसद अपमानजनक कदाचार के लिए निलंबित। संसद सुरक्षा में चूक के मामले पर बयान देने की मांग को लेकर हंगामा करने वाले कांग्रेस के 5 सांसदों सहित 15 सांसदों को अनियंत्रित और अपमानजनक व्यवहार के लिए शीतकालीन सत्र के शेष भाग के लिए निलंबित कर दिया गया। दरअसल संसद में कल हुए सुरक्षा उल्लंघन के मुद्दे पर पीएम नरेंद्र मोदी, गृह मंत्री अमित शाह के बयान देने की मांग को लेकर तृणमूल कांग्रेस के सांसद डेरेक ओब्रायन को राज्यसभा में सदन के वेल में प्रवेश करने के बाद उन्हें अपमानजनक कदाचार के लिए शेष शीतकालीन सत्र के लिए निलंबित कर दिया गया है। निलंबन के प्रस्ताव को स्वीकार करते हुए राज्यसभा के सभापति जगदीप धनखड़ ने कहा कि डेरेक ओब्रायन ने सदन के वेल में प्रवेश करके सदन की कार्यवाही को बाधित किया है। ऑनरेबल मेंबर्स, अंडर रूल 192 आई रिक्वेस्ट दोज मेंबर्स हु आर इन फेवर ऑफ लीव बी ग्रांटेड टू राइज इन देयर प्लेसेस। आर यू आल्सो सपोर्टिंग इट? अंडर रूल ऑल दोज मेंबर्स हु राइज आर सपोर्टिंग इट? Honorable members, more than 25 members have risen in their place. The honorable leader of the house has the leave of the council. He may now move the motion. No! Leader, honorable chairman sir, I move the following motion: that the house takes a serious note of the conduct of Sri Derek O'Brien, member who was suspended from the service of the council under Rule 256(2) to deliberately continue in the chamber in gross violation of Rule 256(3) and disregarding repeated directions imparted by the chair, thereby compounding his offence and committing a serious contempt of the House and breach of privilege of members, and agrees that the matter be referred to the Committee of Privileges of Rajya Sabha for examination, investigation and report within a period of 3 months. The question is that the House takes a serious note of the conduct of Sri Derek O'Brien, member who was suspended from the service of the council under Rule 256(2) to deliberately continue in the chamber in gross violation of Rule 256(3) and disregarding repeated directions imparted by the chair, thereby compounding his offence and committing a serious contempt of the house and breach of privilege of members, and agrees that the matter be referred to the Committee of Privileges of Rajya Sabha for examination, investigation and report within a period of 3 months. Those in favour will please say aye. Those against will please say no. I think the eyes of it, the motion is adopted. The matter stands referred to the Committee of Privileges of Rajya Sabha for examination, investigation and report within a period of 3 months. I again urge the Honorable Member Sri Derek O'Brien to withdraw from the House so that listed business can be taken up. I again urge the Honorable Member to follow the rules, resolution of the House, directive of the Chair, act responsibly, vindicate his obligations as member of this august House and withdraw from the House to facilitate discharge of constitutional obligations and serving the people at large. Honorable members, since Sri Derek O'Brien continues to be defined and continues the disruption, the House stands adjourned to meet at 11 a.m. on Friday, the 15th December 2023. डेरेक ओब्रायन के बाद लोकसभा में कांग्रेस के 5 सांसदों समेत 14 सांसदों को भी सस्पेंड किया गया है।
कांग्रेस के जिन 5 लोकसभा सांसदों को निलंबित किया गया है उनमें टीएन प्रतापन, हीबी इडन, एस ज्योतिमणि, राम्या हरिदास और डीन कुरैया कोस को अपमानजनक व्यवहार के लिए शीतकालीन सत्र के शेष भाग के लिए लोकसभा से निलंबित कर दिया गया। वहीं 9 विपक्षी सांसदों में बेनी बहानन, वीके श्रीकंदन, मोहम्मद जावेद, पीआर नटराजन, कणिमोझी करुणानिधि, के सुब्रमण्यम, एसआर पार्थिबन, एस वेंकटेशन और मणिकम टैगोर को भी सदन की कार्यवाही को बाधित करने और सदन में अनियंत्रित और अपमानजनक व्यवहार के लिए शीतकालीन सत्र के शेष भाग के लिए निलंबित कर दिया गया। इन सभी सांसदों के निलंबन का प्रस्ताव संसदीय कार्य मंत्री प्रह्लाद जोशी ने पेश किया, जिनमें कुल 15 सांसदों को शीतकालीन सत्र की शेष अवधि के लिए आज निलंबित किया गया। उनमें 14 सांसद लोकसभा से हैं, जबकि 1 सांसद राज्यसभा से है। बहन श्री मोहम्मद जावेद, श्री पीआर नटराजन, मिसेस कनिमोजी, श्री के सुब्रमण्यम, श्री एसआर प्रतिभान, श्री एस वेंकटेशन एंड श्री मणिकम टैगोर एमपीज इन अटर डिसरिगार्ड टू द हाउस एंड टू द अथॉरिटी ऑफ द चेयर हैविंग बीन नेम्ड बाय द चेयर रिजॉल्व दैट द अबव मेंशन्ड मेंबर बी सस्पेंडेड फ्रॉम द सर्विस ऑफ द हाउस फ्रॉम द रिमेंडर ऑफ द सेशन अंडर रूल 374(2). द क्वेश्चन इज दैट मोशन मूव्ड बाय ऑनरेबल मिनिस्टर बी अडॉप्टेड। दोज इन फेवर में से आए, those against may say no. I think the eyes have it, the eyes have it. The motion is adopted. सभा की कार्रवाई शुक्रवार दिनांक 15 दिसंबर 2023 की प्रातः 11 बजे तक स्थगित की जाती है। संसद सुरक्षा में चूक के मामले पर हमलावर विपक्ष को लोकसभा अध्यक्ष स्पीकर ओम बिरला ने कहा, हम सभी इस घटना को लेकर चिंतित हैं। केंद्रीय रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने भी सदन के सदस्यों से लोगों को पास जारी करते समय सतर्क रहने की गुजारिश की है। राजनाथ सिंह ने कहा, हर किसी ने इस घटना की निंदा की है। राजनाथ सिंह ने कहा कि स्पीकर ने मामले का संज्ञान लिया है, हमें सावधान रहना होगा कि हम किसे संसद में प्रवेश के लिए पास जारी करते हैं, भविष्य में हर संभव सावधानी बरती जाएगी। इसके लिए भी हम और आप बैठकर चर्चा करेंगे, यह हमारा क्षेत्र अधिकार है। सबकी सुरक्षा की जिम्मेदारी लोकसभा अध्यक्ष के नाते मेरी है, इसलिए मैं आपसे बैठकर सब चर्चा करूंगा। सबने उसको कंडम किया है, बहुत ही दुर्भाग्यपूर्ण घटना है, इसमें कहीं दो मत नहीं है। और आपने इसको तुरंत इसका संज्ञान लेते हुए इस मामले की पूरी जांच का जो है आदेश दे दिया है। मैं समझता हूं कि भविष्य में हम सारे सांसद, चाहे वो पक्ष के हों अथवा प्रतिपक्ष के हों, सभी को सावधानी बरतने की आवश्यकता है, ताकि जिनको भी हम पास देते हैं ऐसे व्यक्ति को पास न दिया जाए जो जाकर इस प्रकार की अराजक स्थिति संसद भवन के अंदर पैदा कर दे। यह हम सभी को, केवल सत्ता पक्ष नहीं बल्कि दूसरे पक्ष के लोगों को भी यह सावधानी बरतने की जरूरत है। और आपने तुरंत संज्ञान लेकर इस मामले का, अध्यक्ष महोदय, आपने जांच का आदेश दिया है और अन्य भी जो प्रिकॉशन भविष्य में लिए जा सकते हैं वह लिए जाएंगे। और अध्यक्ष महोदय, आपकी जानकारी में मैं यह भी लाना चाहता हूँ कि यह हमारा ये पुराना संसद भवन है, उसमें भी इस प्रकार से बराबर जैसे नारेबाजी की घटनाएं और पेपर फेंकना और तरह तरह की जंपिंग की घटनाएं पिछले जो हमारा पहले का पार्लियामेंट है उसमें भी पहले हो चुकी हैं। मैं समझता हूं कि सभी को मिलकर इस घटना को कंडम करना चाहिए और जांच रिपोर्ट जो आपने दी है और साथ ही भविष्य में क्या क्या प्रिकॉशन लिए जाने चाहिए इसका भी आपने निर्देश दिया है अध्यक्ष महोदय। तो मैं समझता हूं कि इस प्रकार से इस संसद के अंदर अराजक स्थिति पैदा करने का कोई औचित्य नहीं है।